तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे मेरे सामने एक सीलिंग फ़ैन यहाँ पे देखिए रखा हुआ है। जो देखिए बहुत ही ज़्यादा देखिए सीलिंग फ़ैन की जो जाम की प्रॉब्लम जो आता है वो हमारा यहाँ पर जो कैपेसिटर लगा हुआ है देख सकते हैं। ये जो कैपेसिटर है टिपकॉन या फिर किसी और ब्रांड की जो हमारा ये जो बॉडी है जो एल्युमिनियम की बना होता है, तो इसी वाली कैपेसिटर से एक दिक्कत आता है। देखिए इसके अंदर से ऑयल निकल जाता है। जो प्लास्टिक वाला जो कैपेसिटर आता है देखिए जैसे ये वाला कैपेसिटर है, ये वाली हमारा अच्छे बिहेव करता है, लेकिन ये वाली जो कैपेसिटर है वो हमारा इसके अंदर से ऑयल निकल जाता है। इसके कारण से देखिए हमारा जो फ़ैन है देखिए यहाँ पे प्रॉपर्ली जाम हो चुका है। देखिए ये हमारा बिल्कुल नहीं घूम रहा है। इसका जो बियरिंग है वो हमारा इसके ऑयल निकलने से हमारा बियरिंग जो है वो ख़राब हो गया है। तो हम इसको बियरिंग को चेंज करके हम इसको चला के देखेंगे हमारा जो पंखा है वो हमारा घूम रहा है या फिर नहीं। तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। दोस्तों इसमें जो मेन प्रॉब्लम था वो हमारा जो नीचे वाली साइड की जो बियरिंग है, इसको मैं देखिए इस टाइप से जो कूलर की मदद से इसको पूरा बाहर निकाल लूँगा। देखिए ये वाले जो बियरिंग है वो हमारा ख़राब है। देखिए इसको मैं ऐसे बाहर निकाल लूँगा इसको से। तो देख सकते हैं ये वाले जो बियरिंग है वो देखिए वो हमारा प्रॉपर्ली यहाँ पे जाम देखिए यहाँ पर। तो इस बियरिंग को हम चेंज करेंगे और इसको चेंज करने के बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगा हमारा जो पंखा है वो हमारा घूम रहा है या फिर नहीं। तो देखिए यहाँ पर मैंने सीलिंग फैन को जो यहाँ पे जो बियरिंग है इसको चेंज कर लिया। इसका जो मेन कोयल से जो 3 वायर निकलता है इसको मैंने चेंज कर लिया। अब देखिए यहाँ पर सीलिंग फैन को पहले हम हाथ से घुमाएंगे, जो हमारा सीलिंग फैन है वो घूम रहा है या फिर नहीं। देखिए यहाँ पर हमारा बिल्कुल स्मूथली घूम रहा है। अब यहाँ पर सीलिंग फैन को हम सप्लाई देके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा हमारा जो पंखा है वो हमारा घूम रहा है या फिर नहीं। तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो देखिए यहाँ पर जो सीलिंग फैन है वो हमारा प्रॉपर्ली यहाँ पे घूम रहा है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो आप यहाँ पर शायद देख पा रहे होंगे हमारा जो पंखा है वो हमारा स्मूथली यहाँ पे प्रॉपर्ली घूम रहा है। तो इसमें जो मेन दिक्कत है वो हमारा बियरिंग जो है, मैंने दोनों बियरिंग को चेंज कर लिया। इसके बाद इसके जो वायर है इसको चेंज करने के बाद हमारा जो पंखा है वो हमारा सही में घूम रहा है। तो देखिए इसका जो ऊपर और नीचे के 2 बियरिंग रहते हैं, इन दोनों बियरिंग को मैंने नया लगा दिया। इसके बाद हमारा जो पंखा है वो हमारा फुल स्पीड में घूम रहा है।